For years, Diana was my sole handler at the agency. She supplied information and secrecy, and I sold perfection. We had trust. Then last August 10th, Diana brought the agency to its knees. She flushed all accounts, cut off all communication lines, exposed the agents, and used the confusion to vanish. Now the reformed agency has finally tracked her down and offered me the contract. One day, I will think of this as just another job. After all, this is what I do. Diana, she always talks about him. Hello guys, welcome to the channel. और आज हम करने वाले हैं Hitman Absolution का gameplay. So let's begin. Listen to me. I need you to be brave. A man will come and take you away. I cannot go with you. This is how it has to be. This man is different. He will protect you. Please don't judge him for what he might do. I'm sorry. Maybe someday you will understand. This is Benjamin Travis. The money has been wired to your account. Welcome to Chicago. I appreciate you taking this assignment, 47. It is never easy targeting our own, but Diana Burnwood's treason must be dealt with. Quitsend and one of the teams, but this is a job for a scalpel, not a hammer. Reasons are irrelevant. Exactly. Good luck, 47. Sir. Yeah, it's an ice cream truck. Yeah, I know. I'll get rid of him. Hey, get out of here. We don't want anything. What about your partner? What partner? During this assignment, key game elements will be highlighted. First of all, try to kill with discretion and try to remain undetected. Let's look at the interface. In the lower left corner, the blue bar indicates your health.
Next to it is the radar. Use it to keep track of enemies' objectives and exit points. In the lower right corner, you can see what weapon you have selected and if it's hidden. Next to the weapon, the yellow bar indicates how much instinct you have available. If it is depleted, you cannot rely on instinct abilities. So guys, I hope कि आपको स्टोरी बहुत हद तक समझ आ गई है और जिनको समझ नहीं आया है उनको मैं एक बार शॉर्ट में समझा देता हूँ. एक मिनट. सो गाइज, ये जो औरत आपको यहाँ पे दिख रही है इसका नाम है डियाना और ये जो लड़की है इसका नाम है विक्टोरिया. तो किसी वजह से ये जो डियाना है ये विक्टोरिया को लेकर कहीं गायब हो गई थी, लेकिन अब हमें उसका लोकेशन मिल गया है और अब हमको ये डियाना को मारना है और ये विक्टोरिया को बचाकर अपने साथ लेके आना है. लेकिन किसी वजह से जो हिटमैन है ये इस डियाना को नहीं मारना चाहता, लेकिन उसको मारना पड़ेगा क्योंकि उसे इसका इसको मारने का कॉन्ट्रैक्ट मिला है. तो इसलिए चलिए इस मिशन को करते हैं और देखेंगे फिर आगे क्या होता है. Not get personal. और गाइस, एक और इम्पॉर्टेंट बात, ये जो आप बैकग्राउंड में आवाज़ सुन रहे थे इसका भी इस गेम में बहुत बड़ा रोल है, लेकिन इसका कोई नाम नहीं दिया इन्होंने इसलिए हम इसको आंटी जी बुलाएंगे. तो ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं. गाइस, मुझे लगता है कि हमें इस मैंशन के अंदर जाना होगा. चलिए हम पहले इसको सामने से जाने के ट्राई करते हैं इसके अंदर. तो गाइज, ये फिर से यहाँ पे वही दिखा रहा है जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले दिखाया. ये कुछ नहीं है, ये हमारी डायरी है. यहाँ पर हम जो भी प्रोग्रेस करेंगे पूरे गेम भर में यहाँ पर दिखाएगा. तो मैं इसको बैक कर देता हूँ. तो चलते हैं हम इस गेट की तरफ, देखते हैं गेट यहाँ से खुलता है कि नहीं. नहीं गाइज, हम इसको यहाँ से खोल नहीं सकते, तो हमको कोई दूसरा रास्ता ढूंढना पड़ेगा. गाइज, मेरे को यहाँ पे एक रास्ता दिख रहा है, देखते हैं यहाँ से हम जा सकते हैं कि नहीं. लगता है कि यहाँ पर एक पतली गली, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, नो ट्रेसपासिंग. गाइज, ये हम इंडियन लोगों को नहीं जानते, जहाँ थूकना मना होता है हम वहीं पे थूकते हैं, तो जहाँ नो ट्रेसपासिंग लिखा है हम वहीं से जाएंगे. ओ, हॉस्टाइल एरिया. ओ गाइज, यहाँ पर एक आदमी है, छुप जाते हैं. छुप भी जा. When you are in cover, it is harder for your enemies to spot you. तो गाइज, अब थोड़ा एक्शन करने का टाइम है. चलिए अपनी बंदूकें निकाल लेते हैं. ये रही. अब कुछ नहीं करेंगे, सिंपल इसके ऊपर निशाना लगाएंगे, बिल्कुल इसके सिर के ऊपर. हाँ, नंबर आ जा. अरे यार, नीचे क्यों बैठ गया. हाँ, ज़रा निशाने को सीधा करेंगे और हेडशॉट. अरे नहीं लगा. शिट यार, किल. ये ले. हाँ, मर गया. तो गाइज, इसको हमने मार दिया है. अब जरा इसके लाश को ठिकाने लगा देते हैं. देखिए दोस्तों, हम जो है स्वच्छ भारत अभियान को बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं, इसलिए हम अपना कचरा कभी बाहर नहीं फेंकते, हम उसे बिल्कुल कूड़ेदान में डालेंगे. अरे कहाँ जा रहा है. कूड़ेदान इधर है. हाँ बिल्कुल सही, बिल्कुल प्यार से कचरा कूड़ेदान में फेंक देंगे. चलिए हथियार छुपा लेते हैं, अब आगे चलते हैं. ओ, यहाँ पर तो एक और आदमी है. अब इसका क्या करें, इसका भी वही करेंगे जो हमने पहले वाले का हल किया था. तो चलिए निकाल लेते हैं फिर से हमारी बंदूकें. ये लगाया निशाना, तुम सिर पे फोकस किया और बैंग. बस तो देखिए दोस्तों, हमने इसको भी साफ कर दिया है. चलिए इसकी लाश को भी ठिकाने लगा देते हैं. चलो जल्दी से. कंसीडर क्लीनिंग अप बिफोर प्रोसीडिंग.
उसको भी उठा के बिल्कुल आराम से एकदम डाल देंगे डस्टबिन में। चलो यहाँ से हमारा काम हो गया, अब आगे बढ़ते हैं। ओहो देखिए गाइस इस नादान आदमी को कितने आराम से निश्चिंत होकर अपने फोन पर बात कर रहे हैं, इस बात से बिल्कुल अनजान कि दो मिनट बाद इसके साथ क्या होने वाला है। चलिए दोस्तों वो करके आते हैं जो इसके साथ होने वाला है। बिल्कुल चुपचाप से बिना आवाज के इसके पीछे चले जाएंगे हम अपनी रस्सी निकाल लेंगे और बिल्कुल प्यार से एकदम बिल्कुल प्यार से इसका गला दबा के इसको चुप कर देंगे। और जैसा कि मैंने बताया गाइस मैं स्वच्छ भारत अभियान को बहुत फॉलो करता हूँ, तो कचरा ऐसे पड़ा हुआ मुझको बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, इसलिए इसको भी कूड़ेदान में फेंक दें। बहुत बढ़िया, इसको भी हमने कूड़ेदान में फेंक दिया। अब आगे चलते हैं। गाइज इस गेम की एक बहुत बढ़िया बात है कि हमारे पास एक स्पेशल ताकत है यहाँ पे, इसको इंस्टिंक्ट बोला गया है। इससे आप दूर दूर तक देख सकते हैं कि आसपास क्या खतरा है आपके। तो हम देख लेते हैं थोड़ा, यहाँ पर देखिए बहुत सारे गार्ड्स हैं। कोई बात नहीं, हम एक एक करके इनको टपकाते हुए आगे चलेंगे बिल्कुल प्यार से, जैसे पहले वालों को टपकाया था। देखते कोई आ रहा है क्या यहाँ पे, नहीं फिलहाल तो यहाँ पे कोई नहीं आ रहा, लेकिन हम थोड़ी देर रुकेंगे शायद कोई आ जाए। थोड़ा आगे चल के देखते हैं, एक दो तीन, फिलहाल तो यहाँ से तो मुझे तीन ही गार्ड्स दिख रहे हैं, पर मेरे ख्याल से यहाँ पे ज़्यादा ही होंगे। और ये देखिए ये जो गेट का एक आइकन दिख रहा है यहाँ पे, यहाँ से शायद हमको बाहर जाना है, तो हमको जल्दी से जल्दी उसके पास जाना पड़ेगा। गाइस शायद यहाँ से कोई नहीं आने वाला, मैं दूसरा रास्ता पकड़ के देखता हूँ। यहाँ से देखा जाए तो एक और रास्ता है। अरे ये क्या हो रहा है, ये कहाँ छुप गया, ये कहाँ गया, अरे अरे हिटमैन कहाँ गया, हाँ यहाँ है। चलिए ओ नो किसी ने हमको देख लिया, भागो, शिट। You are being arrested. Do not run. Instead, fake surrender or calmly walk to a secluded area. अरे इसने देख लिया। कोई बात नहीं गाइस, टेंशन की कोई बात नहीं है। अभी देखिए मेरा कमाल। ये तेरी तो हाँ बस। अब देखिए दोस्तों ऐसे अगर हम किसी को अपने कब्जे में ले ले तो यहाँ से बाहर निकलना और आसान हो जाता है, क्योंकि ये जो दूसरे वाले गार्ड्स हैं फिर हम पर गोली नहीं चलाते, इसलिए हम इसको ऐसे ही हॉस्टेज पकड़ के आगे बढ़ेंगे। अरे इतना स्लो क्यों चलता है, ये देखो अब इसकी खोपड़ी उड़ा देंगे बिल्कुल आराम से एकदम निशाना लगा के। यस किसी को पता भी नहीं चला, और पता चल भी गया तो कोई कुछ कर नहीं पाएगा क्योंकि ये हमारे पास जो है इनका बंदा है। सोच रहा हूँ कि इसको यहीं पे मार के मैं छोड़ देता हूँ, पर शायद बॉडी इनको दिख जाएगी क्या पता। Agent 47's training and supreme senses allow him to clearly perceive his surroundings. Notice the guards deployed throughout the garden. इसको दिखाता हूँ मैं। से हल्के से चल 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 जल्दी जल्दी यहाँ पर छुप जाते हैं। Six, all clear. Nothing but a skunk. Over. इसको यहाँ पर मैं मार दूंगा बिल्कुल प्यार से पकड़ के गला दबा देंगे इसका, और बस पहले की तरह इसको भी कचरे के डिब्बे में डाल देंगे। Agent
और यहाँ पर हमने इसको भी टपका दिया है। अब आगे जाकर देखते हैं। वो देखिए गाइस, यहाँ पर और दो गार्ड्स हैं और इस वाले को तो हमने मार दिया। तो गाइस लगता है कि इन लोगों को हमने जिनको मारा था उनकी बॉडी मिल गई और शायद इनको पता चल गया कि यहाँ पे कोई है। लेकिन कोई बात नहीं, हम यहाँ से चुपचाप से कल्टी मारने की कोशिश करते हैं पहले, अगर किसी को पता ना चले तो बहुत अच्छी बात। और बहुत बढ़िया दोस्तों, हमने पार्क कर लिया और किसी को पता भी नहीं चला। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत बढ़िया, ज़्यादा खून खराबा नहीं करना पड़ा। हो ये एक और गार्ड आ रहा है, देखते कहाँ आ रहा है ये, हमारी तरफ तो नहीं आ रहा। ओ ये हमारी तरफ नहीं आ रहा है, बच गए। तो गाइज अब हम मैं आपको दिखाऊंगा कि चाकू का सही इस्तेमाल कैसे करते हैं। पहले चाकू अपने हाथ में ले लें, फिर सामने वाले इंसान के गर्दन के नीचे बिल्कुल एकदम स्ट्रेट निशाना लगाए और खचा फेंक दे। तो ऐसे कर किया जाता है चाकू का सही इस्तेमाल। चलिए अब इस बॉडी के पास जाते हैं और देखते हैं इसके पास क्या है। ओ इसके पास कपड़े हैं, हम इसके कपड़े ले लेंगे। You were disguised as a guard. और जैसा कि आपको मालूम ही है कि मुझे कचरा बिल्कुल पसंद नहीं, तो इसलिए बिल्कुल इसको नदी में बहा देंगे। हो गया काम। अब ये जो सामने वाला आदमी है, आपको तो पता ही है अब इसके साथ क्या होने वाला है। बिल्कुल सही, बिल्कुल चुपचाप से पास जाएंगे और प्यार से इसका गला दबा देंगे। इसका गला दबा दिया और अब सफाई की बारी। और गाइस यहाँ पर हमने सब कुछ साफ कर दिया, अब चलिए आगे। The greenhouse up ahead will require a disguise to infiltrate unnoticed. लगता है कि हमको आगे जाने के लिए यहाँ पे भेस बदलना पड़ेगा। तो बदल लेते हैं कपड़े। He will get suspicious, but you can use your instinct to train. You are disguised as a gardener. तो हम अब बन गए हैं गार्डनर। गाइस यहाँ के गार्डनर कुछ ज्यादा ही कूल होते हैं, देखने से तो ऐसे लग रहा है। ओ ये आदमी हमारी तरफ क्यों देख रहा है? कोई बात नहीं दोस्तों, हमारे पास इंस्टिंक्ट है, हम इससे देख लेते हैं, शायद इससे कोई खतरा नहीं है, हम आगे जाकर देखेंगे। ट्रिक द गार्डनर। ओ शायद हमको इसको झांसा देना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको अब एक प्रो झांसा देने के ट्रिक दिखाऊंगा। जिसे झांसा देना, उसके मुंह के सामने से बिल्कुल अपने मुंह के ऊपर हाथ रखकर चले आइए। बस सिंपल। लेकिन शायद लगता है कि हमको ये आगे वाले गार्ड्स पहचान लेंगे, तो हम यहाँ से नहीं जाएंगे, रास्ता चेंज कर लेते हैं। हाँ हम यहाँ से चलेंगे। You will regain instinct by completing the task. Oh, yahan par bhi guards. Performing silent takedowns. Koi baat nahi. Instinct zinda targets or finding clever ways. Paas jaate hi instinct chalu kar do aur ye pro jhasa dene wali trick activate ho jayegi. To chaliye dosto, humne inko bhi jhasa de diya hai, bahut badhiya. Ab aage badhte hain. The guards are blocking the exit. Look for a way to distract them. Oh no. और तीन गार्ड्स। तो दोस्तों अब देखिए बिन मौसम बरसात कैसे की जाती है। ये जो सामने चक्री दिख रही है, हाँ इसको बिल्कुल घुमा देंगे इस तरह से। और देखिए इनके ऊपर कैसे बेमौसम बरसात हो रही है, देखिए कैसे मजे कर रहे हैं। चलिए हम भी जाकर इनके साथ थोड़ा मजे कर लेते हैं, बस इनको पता ना चल जाए कि हम कौन। तो गाइस यहाँ पर हम इनको मार भी सकते हैं और छोड़ भी सकते हैं। मैं इनको छोड़ कर देखता हूँ, कोई बात नहीं, कुछ होगा नहीं। बच गए। और दोस्तों अब है ट्यूटोरियल की बात।
अब हम आपको दिखाएंगे कि अगर आपकी मम्मी ने आपको घर से बाहर निकाल दिया तो घर वापस कैसे जाए। बिल्कुल इसी तरह अपने घर के दीवार पर चढ़ जाए और फिर नीचे उतर जाए और फिर खिड़की ढूंढिए। ये खिड़की नहीं, ये खिड़की सही नहीं है। दूसरी खिड़की नहीं, ये खिड़की भी सही नहीं है। ठीक है, फिर और एक दूसरी खिड़की ढूंढते हैं। ओ, तो दोस्तों अब आ गया है वार्निंग पॉइंट। दोस्तों क्या आपके घर में भी ऐसी खिड़की है और आप खिड़की पर ऐसे ही फोन पे बात करते रहते हैं, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि आपके साथ क्या हो सकता है। तो दोस्तों सावधान रहे, सतर्क रहे। तो चलिए अब हम अंदर घुस जाएंगे। यहाँ पर भी एक आदमी है, छुप जाओ। Either find a new disguise or try to remain undetected. तो दोस्तों अब मैं एक सीरियस बात करना चाहता। दोस्तों मैंने बहुत लोगों को इस गेम में मार दिया है और अब मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है। तो आप क्या करते हैं जब आप बहुत लोगों को मार देते हैं और आपको बहुत बुरा फील होता है? मैं आपको बताता हूँ दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या करते हैं। हम किसी और आदमी के पास जाके उसको भी मार देते हैं। हाँ बिल्कुल सही, बिल्कुल प्यार से उसको भी मार देंगे। और देखिए इसको हमने यहाँ पे मार दिया है, और जैसे कि हमको कचरा पसंद नहीं तो हम इसको भी यहाँ पर डस्टबिन में छुपा देंगे। लेकिन डस्टबिन कहाँ है? ओ शायद यहाँ पर डस्टबिन नहीं है, तो कोई बात नहीं दोस्तों, इसको नदी में फेंक देते। गुड बाय। तो दोस्तों यहाँ पर शायद एक चेक पॉइंट है, हमें चेक पॉइंट एक्टिवेट कर लेना चाहिए। You have activated a checkpoint. Checkpoint activate if you हो die गया। or if you choose to restart, you will start. अब हम जाते हैं आगे। तो दोस्तों हमको अब इस गेट से आगे जाना है।